तो दोस्तों देखते हैं कौन इस चैलेंज को जीत पाता। जो इस चैलेंज को जीतेगा उसे 5 लाख रुपए और चमचमाती महिंद्रा थार मिलेगी। सबसे पहले इस औरत के मुंह में फेंटा और मेंटोस डाला जाता है तो ये औरत निगल नहीं पाती और गेम से बाहर हो जाती। फिर उसके बाद इस ताऊ की बारी आती है। जैसे ही ताऊ के मुंह में कोको कोला और मेंटोस डाला जाता है तो ये ताऊ भी नहीं निगल पाते और गेम से बाहर हो जाते हैं। अब ये जवान आदमी की बारी देखने से पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करते हो तो रास्ते में गिरा सोने का चैन मिलेगा। जैसे ही जवान आदमी के मुंह में स्प्राइट और मेंटोस डाला जाता है तो ये निगल लेता है और इस गेम को जीत जाता है।